क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकियाँ क्यों आती हैं? मतलब बचपन से हमें ये बताया गया है कि जब कोई हमें याद करता है तो हमें हिचकी आती है, पर असली कारण क्या है मैं बताता हूँ। देखो हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नामक की मसल होती है। अब ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लेंस को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर होता क्या है, जब हम जल्दी जल्दी खाना ठूसते हैं या इतना खाना ठूस लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती, तब हमारा पेट फूल जाता है। और इसके फूलने की वजह से और डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाती ऊपर नीचे होने की, तब डायफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है। इससे लेंस भी अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाते और इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेते हैं और वो छोड़ते वक्त खुलती है और वो बंद होती है, उसके भी डोरे पर जाने लगते हैं और इसी की वजह से हमें हिचकियाँ आती हैं।